हेलो दोस्तों, आज हम आपके लेके आए हैं डेल इंस्पिरॉन 3568 लैपटॉप। ये थोड़ा पुराना ड्यूल कोर लैपटॉप है, तो इसमें हम एसएसडी लगाएंगे। देखें किस तरह से लगाना है दोस्तों। थोड़ा एसएसडी लगाने से फास्ट हो जाता है। तो दोस्तों इसमें बहुत आसानी, बहुत ही सिंपल है। बैक साइड में इसके जो दो स्क्रू खोलेंगे तो उसको स्क्रू खोलने में पीछे ही आपको हार्ड डिस्क मिल जाएगा। और हार्ड डिस्क जो आपकी देखिए पुरानी साटा वाली हार्ड डिस्क लगी हुई है, तो इसके 4 स्क्रू होते हैं। चारों स्क्रू खोल के इसको हार्ड डिस्क को केस के साथ बाहर निकाल लेंगे। और उसके बाद क्या करना है दोस्तों, जब चारों स्क्रू खोल के अब निकालें तो कनेक्टर से भी डिस्कनेक्ट कर लेना है। केबल कनेक्टर से लगा होता है। और उसके बाद इसमें हार्ड डिस्क जो है आपकी, इसके अंदर केस में भी लगने के लिए 4 स्क्रू लगे होते हैं इसके साइड से। तो आपको दोस्तों एक चीज़ का ध्यान देना है, जो आपके हार्ड डिस्क में स्क्रू है वो अलग होता है, और ये आपने जो इसके केस के ऊपर स्क्रू लगा था वो अलग होता है। दोनों डिफरेंट होता है। साइज़ का आपको ध्यान देना है, थोड़ा मोटा पतला का फ़र्क होता है। उसके बाद आपको ध्यान देने के बाद सेम जैसे आपने हार्ड डिस्क निकाली है, सेम वैसे ही आपको दूसरी 60 हार्ड डिस्क लगा लेंगे। क्योंकि इसमें M.2 का ऑप्शन नहीं है, थोड़ा पुराना मॉडल है ये, तो उसको फास्ट करना है तो इसमें साटा ही लगेगी एसएसडी। इसमें मैं अभी 256 GB साटा एसएसडी लगा रहा हूँ। आप अपने हिसाब से ज़्यादा भी लगा सकते हैं, मैं अभी कंसिस्टेंट की लगा रहा हूँ। आप 512 या 1 TB भी लगा सकते हो, आप अपने हिसाब से है तो। लेकिन वो साटा ही लगेगी आपकी, M.2 या NVMe नहीं लगेगी, क्योंकि इसके में स्लॉट नहीं है। उसके बाद सेम जैसे आपने खोला था वैसे इसके चारों स्क्रू कस देना दोस्तों। स्क्रू नहीं छोड़ना कोई भी, क्योंकि सारे स्क्रू इसमें इंपॉर्टेंट होता है, एक भी स्क्रू को नहीं छोड़ना है। यहाँ से मोटे वाले जो स्क्रू थे मैंने खोला है, तो मेरे को ध्यान है। आप भी अगर दोस्तों खोलते हैं तो आप भी ध्यान रखिए कौन सा स्क्रू कहाँ से खोला है, ये बहुत ज़रूरी होता है। उसके बाद उसको स्क्रू को कस देना है। 3 स्क्रू, चारों स्क्रूज के कस लेना है। कसने के बाद जो इसके केबल कनेक्टर आपकी पुरानी 60 हार्ड डिस्क में लगी हुई है उसमें से निकाल करके इसको इसमें लगा देंगे। पुराने केबल कनेक्टर को लगा लेंगे। और फिर दोबारा सेम जैसे ही इसको आप, जैसे आपने खोला था वैसे ही इसको लगा करके इसके स्क्रू को कस देंगे और उसको कनेक्शन को कनेक्ट कर देंगे। कनेक्ट करने के बाद दोस्तों जब आप एसएसडी लगाते हैं तो उसमें आपको विंडोज़ भी डालना पड़ता है, क्योंकि न्यू एसएसडी होती है। सॉफ्टवेयर विंडोज़ कुछ भी नहीं होता, वो आपको दोबारा से डालना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको दोस्तों, आपके पास कोई विंडोज़ की बूटेबल पेन ड्राइव होनी चाहिए बनी हुई। अगर नहीं होती तो आप बना लेंगे। बनाने के बाद इसका सेटअप रन करना है। सेटअप को रन कर लेंगे। ऊपर से इसकी पत्ती अलग किसी अलग हो गई, इसको भी लगा लेंगे दोस्तों। यहाँ से ये हल्का सा फंसा के लग जाएगा और लॉक इसका बंद कर देंगे। अब ये लग चुका है दोस्तों। तो अभी ढक्कन मैं टेम्परेरी लगा ले रहा हूँ, इसका स्क्रू नहीं खोल रहा। उसके बाद इसको फिट कर लूँगा और इसमें अभी मैं पहले विंडोज़ इंस्टॉल कर लूँगा। विंडोज़ इंस्टॉल करने के बाद जो इसका सेटअप रन करके ने कर लूँगा। और सेटअप रन करने के बाद मैं इसके अंदर, जब ये मेरा पूरा कंप्लीट हो जाएगा, सॉफ्टवेयर ड्राइवर सब कुछ जब इंस्टॉल हो जाएगा, तो इसके बाद मैं इसमें इसको पूरा स्क्रू लगा लूँगा, कंप्लीट पैक कर लूँगा दोस्तों। तो ये वहाँ से मैंने पेन ड्राइव लगा ली है। मेरी बूटेबल पेन ड्राइव मैंने पहले ही बना रखी है। अब इसको बूटेबल स्टार्ट कर लेना है और ये यहाँ से सेटअप खुल जाएगा। सेटअप खुलने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है यहाँ पे दोस्तों। नेक्स्ट के बाद दोस्तों यहाँ पे इंस्टॉल नाउ पे क्लिक कर लेना है और उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है। और दोस्तों इसका जो बूट मेनू खुलता है डेल का F12 से खुलता है। F12 से बूट मेनू खोलने के बाद आपको दोस्तों इसको पेन ड्राइव को बूट करना है। पेन ड्राइव जब बूट कराएंगे तो फिर अभी सेटअप पे आ जाएगा। फिर यहाँ पे ऐसा प्रोसीजर चल जाएगा। उसके बाद दोस्तों जब प्रोसीजर आएगा तो यहाँ पे आपको इंतज़ार करना है। यहाँ पे आप जल्दबाजी नहीं कर सकते, क्योंकि आपने जल्दबाजी करी तो आपका काम ख़राब हो जाएगा, क्योंकि आप वेट करना होता है। थोड़ा सा इंतज़ार कर लेंगे। इंतज़ार करने के बाद दोस्तों अगला स्टेप, नेक्स्ट स्क्रीन खुल जाएगी। यहाँ पे आगे की पूछ रहा है तो की यहाँ पे स्किप कर देंगे। अगर आपके पास की है तो आप डाल सकते हैं, मेरे पास नहीं है तो मैंने नहीं डाला। अभी यहाँ पे विंडो 10 में प्रो सेलेक्ट कर लेना। आप दूसरी भी सिलेक्ट कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। उसके बाद दोस्तों इसको नेक्स्ट प्रेस कर देना है। नेक्स्ट प्रेस करने के बाद यहाँ पे भी थोड़ा सा टाइम लेगा। फिर उसके बाद ये आई एक्सेप्ट पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट कर देना है और कस्टम पे क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं एक ही पार्टीशन बना रहा हूँ, जो 256 GB के मैं बाद में अपना दूसरा पार्टीशन में बना लूँगा। तो मैं यहीं पे इसको नेक्स्ट कर लूँगा और ये यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लेगा, प्रोसेसिंग लेगा। तो आपको अगर 2 पार्टीशन बनाए तो आप यहाँ से भी 2 पार्टीशन बना सकते हैं। इसको साइज डाल करके दूसरी वीडियो में बना दूँगा कि उसके 2 पार्टीशन कैसे बनाते हैं। और उसके बाद नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करके आगे बढ़ जाएगा। यहाँ पे थोड़ा सा प्रोसेस लेगा। आपके पास भी कोई अगर स्लो लैपटॉप है, आप उसमें साटा एसएसडी हार्ड डिस्क लगाना चाहते हैं और आपको प्रॉब्लम हो तो आप हमसे सपोर्ट ले सकते हैं। हम आपकी हेल्प ज़रूर करेंगे दोस्तों, जितनी पॉसिबल होगी। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो? अभी यहाँ से प्रोसेस होगा, प्रोसेस होने के बाद फिनिश हो जाए। नेक्स्ट स्टेप जैसे ऐसे ही बोलेगा आपको, वैसे सेम करते जाना है।